अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोफेसर हकीम मियां मोहम्मद खलील एक बड़ी अहम वीडियो के साथ आपके पास हाजिर है। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे एक ऐसी बीमारी पे जो कि मौसम के हिसाब से आजकल बहुत ज्यादा चल रही है। मेरी मुराद है खांसी, और वो भी खुशक खांसी। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारा चैनल जरूर सब्सक्राइब करें और वीडियो को दोस्तों में शेयर करें ताकि इस नेक काम में आपका भी हिस्सा डल जाए। सबसे पहले तो यह है कि खांसी है क्या, खांसी हम किसको कहते हैं। नाज़रीन, खांसी फेफड़ों का रद्द अमल है। जब कोई नामुवाफिक मवाद या कोई चीज उसमें दाखिल होती है तो वो उसको बाहर निकालने के लिए रद्द अमल के तौर पे खांसी पैदा होती है, और इस खांसी को हम फेफड़ों का रद्द अमल कहते हैं। वो बलगम की एक्स्ट्रा मकदार भी हो सकती है, वो जिस्म में कोई एक्स्ट्रा चीज भी दाखिल हो सकती है, जैसे खाने में कोई खाते हुए बातें करते हुए कोई जरा सांस की नाली में चला गया, या बलगम जाके फेफड़ों में नाली में जम गई, तो उसको निकालने के लिए रद्द अमल के तौर पे फेफड़े जो हरकत करते हैं उसको हम खांसी कहते हैं। हमारे तिब्ब यूनानी में ये तीन अकसाम इसकी, हम ज्यादातर इसको तीन ग्रुपों में करते हैं। एक है बलगमी खांसी जो कि सर्दी की वजह से, तरी की वजह से होती है। दूसरी है खुशक खांसी जो कि सदावी हमको उसको बोलते हैं, और वो सर्दी खुश्की की वजह से होती है। और इसकी तीसरी किस्म है सुफरावी खांसी जो कि गर्मी खुश्की की वजह से होती है। तो आज हम बात करेंगे खुशक खांसी पे। खुशक खांसी तिब में हम इसको खिलते सुदा की ज्यादती की वजह से मर्ज समझते हैं। ये खुश्की सर्दी का मर्ज है, इसमें जिस्म के और फेफड़ों के उजलात जो हैं वो मुतासर होते हैं। इसमें मरीज के जिस्म में खुशी का बहुत ज्यादा गलबा होता है। बलगम गलीज और गाढ़ी होती है, जमी हुई होती है, जिसके लिए उसको फेफड़ों को बार बार हरकत करनी पड़ती है, सांस की नाली में बार बार ताश पैदा होता है, और खांसी होती है, वो उसको बाहर निकालने की कोशिश करता है, लेकिन ये इतनी गाढ़ी और जमी होती है कि ये जिस्म से नहीं निकलती खांसी के जरिए, और अगर निकले तो बिल्कुल एक छोटा सा लोथरी की शक्ल में जमी हुई निकलती है। तो इसकी वजूहात में सर्द खुशक अशिया का ज्यादा इस्तेमाल और सर्द खुशक मौसम जिस तरह के आजकल चल रहा है, इसकी वजह से ये अक्सर लोगों में देखने में आ रही है। नाज़रीन, मरीज जब खांसता है तो उसका चेहरा खांसते खांसते सुर्ख हो जाता है, उसके करोड़ा जो जो उसका पेशाब है उसमें भी सुर्खी माइल रंगत बाज दफा देखने में आती है। ऐसा मरीज खुश्की की वजह से आंतों में उसके कब्ज और पेट में गैस का अक्सर वो शिकायत करता है। तो ये उसकी कुछ अलामात हैं जिससे हम डायग्नोज करते हैं कि ये खुशक खांसी सुदावी खिलते सुदा की वजह से बढ़ी है या किस वजह से बढ़ी है, और उसका इलाज हम अखलाक के मुताबिक करेंगे। तो इसके लिए हम आपको एक एक कहवा बताएंगे, वो इस्तेमाल करें, इंशाल्लाह वो जिस्म में तरी भी पैदा करेगा और बलगम को पतला करके नरम करके नुज़े दे के वो बाहर निकाल देगा, जिससे फेफड़े साफ होंगे और आपकी खांसी बिल्कुल ठीक हो जाएगी। बाज़ दफ़ा ऐसा भी होता है कि हम नज़ला जुकाम बुखार होता है तो हम इन्फ्लुएंजा वगैरह इस तरह के मर्ज में कोई हैवी मेडिसिन, हैवी एंटीबायोटिक या कोई तेज गर्म खुशक चीज लेते हैं जिससे
وہ बलगम यकदम रुकती है और गाढ़ी हो जाती है। तो इसलिए ज़ुकाम वगैरह या इस तरह की इन्फेक्शन में आप इतनी हैवी मेडिसिन ना लें कि जो इसको बाहर निकालने के बजाय जमा दे। तो अब हम आते हैं इसके इलाज की तरफ। आपने लेना है इस्तखदूस 50 ग्राम। ये एक बूटी है, आम पंसार से मिल जाएगी। गुले बनक्शा, ये आपने 50 ग्राम लेना है, ये भी पंसार से आपको मिलेगा। बरगे बांसा, ये 80 ग्राम लें आप। बादियान, जिसको हम सौंफ बोलते हैं, ये पंसार से भी मिल जाएगी, घरों में भी अक्सर मिल जाती है, किचन में पड़ी होती है। जनरल स्टोर, किराने वाली दुकान से आपको मिल जाएगी। इन चारों चीजों को आपने फाइन पाउडर करना है। तो इसका अगर आप फाइन पाउडर कर लें तो ये सुबह दोपहर शाम आप सफूफ की शक्ल में भी ले सकते हैं। अगर आपने इसका कहवा बनाना है तो इसको दादर फादर मोटा मोटा कूट के किसी डब्बे में डाल लें। 1 से 3 ग्राम उम्र के मुताबिक आप 1 कप पानी में डालें, उसको 2-3 उबाल दें और पुन के उसको शहद डाल के वो दिन में 2 से 3 मरतबा पिए। तो इंशाल्लाह देखिएगा कि यही बलगम जो गाढ़ा हो गया, फेफड़े खांसी कर करके जोर लगा रहे हैं लेकिन ये बहुत मुश्किल से निकल रही है, ये पतली होगी, नरम होगी और आसानी से निकलेगी और फेफड़े आपके साफ हो जाएंगे, सांस की नालियां साफ होंगी और ये खांसी का जो रद्द अमल के तौर पे जो आपको परेशानी उठानी पड़ रही है ये ठीक हो जाएगी। इसी के साथ इजाजत चाहूंगा, लेकिन इसमें आपने सर्द खुश्क अशिया का परहेज करना है। अल्लाह हाफिज।